अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज एक ऐसे परिंदे का जिक्र आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूं जो कि आज से पहले शायद ही किसी ने कम किया हो। तो दोस्तों, एक परिंदा है जिसका जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी कर दिया, जिसका नाम हुदहुद कहते हैं, जिसको होकू के नाम से भी पहचाना जाता है। तो एक दिन ये परिंदा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में आता है और आकर आपके कंधे पर बैठ जाता है और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह उसके पंखों में हाथ फेर कर कहते हैं कि तुम दूर दराज के मुसाफिर हो, आज कैसे भूल कर आ गए हो। तो वो कहने लगा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से कि मैंने आपकी हिकमत के बहुत ज्यादा किस्से सुने हैं और मैं आपसे कुछ सीखने के लिए आया हूँ। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुरा के कहने लगे कि क्यों ना मैं तुम्हें एक ऐसा सबक दूं जो कि तुम्हें दुनिया और आखिरत में भी काम आए। और परिंदा कहने लगा कि मैं ऐसा ही सबक आपसे लेने आया हूँ जो कि मेरी दुनिया भी बेहतर बना दे और मेरी आखिरत भी बेहतर बना दे। तो जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कैसे हैं कि जैसे आपके परों से आपकी खूबसूरती जाहिर हो रही है, इसी तरह इससे कई ज्यादा आपकी रूह में ज्यादा खूबसूरती पाई जाती है। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे इसी तरह इंसानों को भी उनके जिस्मानी शक्ल और रूप से नहीं पहचाना जाता, बल्कि उनके अंदर की रूह को परखा और ईमान को देखा जाता है। और आपकी बातों से वो परिंदा बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ और आपकी बातों से मुतासिर होकर आपको दुआएं देने लगा और कहने लगा कि मैं आपका ये मैसेज और पैगाम पूरे जंगल में फैलाने की कोशिश करूंगा। और हुदहुद परिंदा वहाँ से चला जाता है और वो जिस जंगल में रहता था पूरे पंखियों को इकट्ठा करके वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम देता है कि कोई भी चीज हो, परिंदा हो, जानवर हो, उसकी खूबसूरती जो बाहर से नजर आती है उससे ज्यादा खूबसूरत जो है उसकी रूह होती है, जिसको परखना थोड़ा मुश्किल होता है। और जनाब ये वो परिंदा है जिसका जिक्र हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ भी किया जाता है कि ये उनके साथ एक पैकर की तरह रहता था कि जमीन की गहराई में उनको पानी देखकर बताता था कि कितना पानी जिस किस जगह पर है मौजूद है, कितना नीचे है, कितनी पानी की गहराई है। और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ ये परिंदा पाया जाता था और बहुत अक्लमंद और ज़हीन परिंदा है। जनाब ये शेद करने का बादशाह परिंदा कहलाया जाता है, जिसकी छोटी सी सर है और जनाब बहुत लंबी सारी चूंच है, जिसके जरिए ये दरख्तों में भी होल कर देता है आसानी से और जमीन में भी होल करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये बताता था कि इस जगह पर पानी की कितनी गहराई है और इस जगह पर कितनी ऊंचाई है। इन चीजों से आपको आगाह करता रहता था। और ये हुदहुद परिंदा जो है इसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में भी कर दिया, क्योंकि इसने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में एक मलका को खत लिखा था हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कहने पर, और वो मलका जो थी गैर मुस्लिम थी, वो मुसलमान होगी। और इसके खत लिखने पर वो आपके पास तशरीफ लेकर आई थी, जो कि आपका महल उसने देखा जो कि कांच का बना हुआ था, लेकिन नीचे नहरें बह रही थी, बिल्कुल ऐसे लग रहा था कि जैसे पानी है। और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसको ऊपर चलने का हुक्म दिया और वो अपनी शलवार को ऊपर खींचने लगती है कि मेरी शलवार गीली ना हो जाए। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं कि इसको नीचे ही रहने दो, ये पानी के ऊपर शीशा लगा हुआ है, क्योंकि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ किस्म के हुनर बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको बहुत सारी तालीतों से बख्शा हुआ था और वो इस चीज को देखकर आपसे मुतासिर होती है और वो कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाती है और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर वो ईमान ले आती है। दोस्तों ये इस परिंदे की कहानी है जिसका छोटा सा सर है और लंबी सी चूंच है और जनाब जो दरख्तों को भी होल कर देता है। जनाब ये बहुत अच्छी और खूबसूरत जगह पर रहना पसंद करता है। ये दूसरे परिंदों के बनाए हुए घोंसलों में नहीं रहता, बल्कि ये खुद शेद करके उसमें रहना पसंद करता है। तो दोस्तों इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन को इसकी इतनी अदाएं पसंद आई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका जिक्र कुरान पाक में भी कर दिया हुदहुद परिंदे का। तो जनाब ये कोई आम मामूली परिंदा नहीं है, बल्कि ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से लेकर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह दौर तक ये परिंदा जनाब बोलता था। और जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जिंदगी में थे, बहुत सारे परिंदे और जानवरों की बोली अल्लाह के हुक्म से वो भी बोल लेते थे और उनकी बोली को समझना भी वो जानते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको इन ताकतों से नवाजा हुआ था शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, क्योंकि अल्लाह पाक के एक वो बुजुर्ग थे, इसलिए अल्लाह पाक ने उनको बहुत सारी तालीमात से नवाजा हुआ था। तो दोस्तों हुदहुद जो है वो अपने दौर का एक माना जाना परिंदा आज भी
भी आपको नजर आता होगा। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कितना खूबसूरत है, जिसके पंखों में काले शाह रंग की धारी और सफेद और पीले रंग के आपको रंग बिरंगे नजर आ रहे हैं। जनाब यही हुदहुद परिंदा है जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में भी किया। और दोस्तों आजकल गर्मी का सीजन है, तो आप लोगों से दरखास्त है कि एक मिट्टी का बर्तन लेकर उसको घर की छतों पर भर के रख दें कि ऐसी जगह पर जहाँ पानी गर्म ना हो। ये परिंदे आते हैं और पीते हैं, आपको दुआएं देते हैं और इनकी दुआएं अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल फरमाते हैं। दोस्तों ये जितने परिंदे भी हैं ये रात को खा लेते हैं और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करके सो जाते हैं। जब सुबह फजर की नमाज होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह करते हैं और उसके बाद जैसे ही दिन का चढ़ाव होना शुरू हो जाता है ये निकल पड़ते हैं अपने पेट को भरने की तलाश में। तो दोस्तों हम इंसान जो हबस की लालच में फंसे हुए जितना मर्जी कमा लें, दिन रात एक कर देते हैं, लेकिन हमारी हबस जो खत्म होने का नाम नहीं लेती। और एक जानवी ये परिंदे हैं जिनका छोटा सा पोटा होता है, छोटा सा पेट होता है, जिसको ये भर कर पूरी रात निकालते हैं। दोस्तों हम इतना खाने के बाद भी जनाब सुबह उठते हैं, सबसे पहले हमें नाश्ते की पड़ी होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और प्यारा से कमेंट करके अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए।